नमस्कार। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको कहा था कि अगले वीडियो में मैं आपके लिए महादेवी वर्मा की काफ़ी सारी कविताएं लेकर उपस्थित होने वाली हूं। तो लीजिए, आज आपके सामने उपस्थित हैं महादेवी वर्मा की मेरी चुनी हुई कुछ कविताएं। पहली कविता का शीर्षक है जो तुम आ जाते एक बार। जो तुम आ जाते एक बार, कितनी करुणा कितने संदेश पथ में बिछ जाते बन पराग। गाता प्राणों का तार तार, अनुराग भरा उन्माद राग, आंसू लेते वे पथ पखार, जो तुम आ जाते एक बार। हंस उठते पथ पल में आर्द्र नयन, हंस उठते पल में आर्द्र नयन, धुल जाता होठों से विषाद, छा जाता जीवन में वसंत, लुट जाता चिर संचित विराग, आंखें देती सर्वस्व वार, जो तुम आ जाते एक बार। अगली कविता का शीर्षक है मैं अनंत पथ में लिखती जो। रहस्यवाद से संबंधित कविता है, जरा ध्यान से सुने। मैं अनंत पथ में लिखती जो, मैं अनंत पथ में लिखती जो, सस्मित सपनों की बातें, उनको कभी ना धो पाएंगी अपने आंसू से रातें। उड़ उड़कर जो धूल करेगी मेघों का नभ में अभिषेक, अमिट रहेगी उसके अंचल में मेरी पीड़ा की रेख। तारों में प्रतिबिंबित हो मुस्काएंगी अनंत आंखें, तारों में प्रतिबिंबित हो मुस्काएंगी अनंत आंखें, होकर सीमाहीन शून्य में मंडराएंगी अभिलाषें। देखें जरा लास्ट के दो स्टांजास। वीणा होगी मूक बजाने वाला होगा अंतर्धान, वीणा होगी मूक बजाने वाला होगा अंतर्धान, विस्मृति के चरणों पर आकर लौटेंगे सौ सौ निर्वाण। जब असीम से हो जाएगा, जब असीम से हो जाएगा मेरी लघु सीमा का मेल, देखोगे तुम देव अमरता खेलेगी मिटने का खेल। अगली कविता का शीर्षक है आह्वान। फूलों का गीला सौरभ पी, फूलों का गीला सौरभ पी, बेसुध सा हो मंद समीर, भेद रहे हों नैष्तिमिर को मेघों की बूंदों के तीर। नीलम मंदिर की हीरक प्रतिमा सी हो चपला निस्पंद, सजल इंदुमणि से जुगनू बरसाते हों छवि का मकरंद। बुध बुध को लड़ियों में गूंथा फैला श्यामल केश कलाप, सेतु बांधती हो सरिता सुन सुन चकवी का मूक विलाप। तब रहस्यमय चितवन से, तब रहस्यमय चितवन से छू चौंका देना मेरे प्राण, जो असीम सागर करता है भूले नाविक का आह्वान। अगली जो कविता है मैं और तू शीर्षक से है और काफी लंबी कविता है, सुने और आनंद लें। तुम हो विधु के बिंब और मैं मुग्धा रश्मि अजान, तुम हो विधु के बिंब और मैं मुग्धा रश्मि अजान, जिसे खींच लाते अस्थिर कर कतूहल के बाण। कलियों के मधुप्यालों से जो करती मदिरा पान, झांक जला देती नीड़ों में दीपक सी मुस्कान। लोल तरंगों के तालों पर करती बेसुध लास, फैलाती तम के रहस्य पर आलिंगन का पाश। ओस धुले पथ में छिप तेरा जब आता आह्वान, फूल अधूरा खेल तुम ही में होता अंतर्धान। तुम अनंत जल राशि उर्मि में, तुम अनंत जल राशि उर्मि में चंचल सी अवदात, अनिल पीड़ित जागिरती जो कूलों पर अज्ञात। हिम शीतल अधरों से छूकर तप्त कणों की प्यास, बिखराती मंजुल मोती से बुद्ध में उल्लास। देख तुम्हें निस्तब्ध निशा में करते अनुसंधान, शांत तुम ही में सो जाते जा जिसके बालक प्राण। तम परिचित ऋतुराज मूक में, तम परिचित ऋतुराज मूक में मधुश्री कोमल गात, अभिमंत्रित कर जिसे सुलाती आ तुषार की रात। पीत पल्लवों में सुन तेरी पद ध्वनि उठती जाग, पीत पल्लवों में सुन तेरी पद ध्वनि उठती जाग, फूट फूट पड़ता किस लय में चिर संचित अनुराग। मुखरित कर देता मानस पिक तेरा चितवन प्रात,
छू मादक विश्वास पुलक, उठते रोऊं से पार। फूलों में मधु से लिखती जो, फूलों में मधु से लिखती जो, मधु घड़ियों के नाम, भर देती प्रभात का अंचल सौरभ से बिंदाम। मधु जाता अली जब कह जाती असंतप्त बयार, मधु जाता अली जब कह जाती असंतप्त बयार, मिल तुझ में उड़ जाता जिसका जागृति का संसार। स्वर लहरी में मधुर स्वप्न की तुम निद्रा के तार, जिसमें होता इस जीवन का उपक्रम उपसंहार। पलकों से पलकों पर उड़कर तितली सी अम्लान, निद्रित जग पर बुन देती हो लय का एक वितान। मानस डोलों में सोती शिशु इच्छाएं अनजान, उन्हें उड़ा देती नभ में दे द्रुत पंखों का दान। सुख दुख की मरकत प्याली से, सुख दुख की मरकत प्याली से मधु अतीत कर पान। मादकता की आभा से छा लेती तम के प्राण, जिसकी सांसें छू हो जाता छाया जग अपमान, जिसकी सांसें छू हो जाता छाया जग अपमान। शून्य निशा में भटके फिरते सुध के मधुर विहान, इंद्रधनुष के रंगों से भर धुंधले चित्र अपार, इंद्रधनुष के रंगों से भर धुंधले चित्र अपार, देती रही चिर रहस्यमय भावों को आकार। जब अपना संगीत सुलाते ठक वीणा के तार, धुल जाता उसका प्रभात के कोहरे सा संसार। फूलों पर नीरव रजनी के शून्य पलों के भार, पानी करते रहते जिसके मोती के उपहार। जब समीर यानों पर उड़ते मेघों के लघुबाल, जब समीर यानों पर उड़ते मेघों के लघुबाल, उनके पथ पर जो बुन देता मृदु आभा के जाल। जो रहता तम के मानस से जो पीड़ा का दाग, आलोकित करता दीपक सा अंतर्हित अनुराग। जब प्रभात में मिट जाता छाया का कारागार, मिल दिन में असीम हो जाता जिसका लघु आकार। मैं तुमसे हूँ एक एक हैं जैसे रश्मि प्रकाश, मैं तुमसे एक एक हैं, मैं तुमसे हूँ एक एक हैं जैसे रश्मि प्रकाश। मैं तुमसे हूँ भिन्न भिन्न जो घन से तड़ित विलास। मुझे बांधने आते हो लघु सीमा में चुपचाप, मुझे बांधने आते हो लघु सीमा में चुपचाप, कर पाओगे भिन्न कभी क्या ज्वाला से उत्ताप। अगली कविता है स्वप्न। देखें जरा, इसमें बिंब प्रयोग देखें। इन हीरक तारों को करचूर, इन हीरक तारों को करचूर बनाया प्याला, पीड़ा का सार मिलाकर प्राणों का आसव ढाला। मलयानिल के झोंकों से अपना उपहार लपेटे, मैं सूने तट पर आई बिखरे उद्गार समेटे। काले रजनी के अंचल में लिपटी लहरें सोती थीं, मधुमानस का बरसाती वारिद माला रोती थी। नीरव तम की छाया में छिप सौरभ की अलकों में, गायक वह गान तुम्हारा आ मंडराया पलकों में। अगली कविता का शीर्षक है बताता जा रे अभिमानी। बताता जा रे अभिमानी, कण कण उर्वर करते लोचन, स्पंदन भर देता सूनापन। जग का धन मेरा दुख निर्धन, ध्यान दें, जग का धन मेरा दुख निर्धन। तेरा वैभव, तेरे वैभव की भिक्षुकिया कहलाऊं रानी, बतलाता जा रे अभिमानी। दीपक सा जलता अंतस्तल, दीपक सा जलता अंतस्तल, संचित कर आंसू के बादल, लिपटी है इससे प्रलयानिल। क्या यह दीप जलेगा तुझसे भर हिम का पानी, बताता जा रे अभिमानी। जहां था तुझ में मिटना भर, जहां था तुझ में मिटना भर, दे डाला बनना मिट मिट कर, यह अभिशाप दिया है या वर। पहली मिलन कथा हूं या मैं चिर विरह कहानी, बताता जा रे अभिमानी। अगली जो कविता है विरह का जलजात, बहुत ही प्रसिद्ध कविता है, इनकी ज्यादातर लोगों ने पढ़ी होगी, सुनी होगी। फिर से एक बार सुने और आनंद लें।
विरह का जल जात जीवन विरह का जल जात, वेदना में जन्म करुणा में मिला आवास, अश्रु चिंता दिवस इसका अश्रु गिनती रात, जीवन विरह का जल जात। आंसुओं का कोश कोश और दृग अश्रु की टकसाल, आंसुओं का कोश और दृग अश्रु की टकसाल, तरल जल कण से बने घन सा क्षणिक मृदुगात, जीवन विरह का जल जात। अश्रु से मधुकर्ण लुटाता आ यहाँ मधुमास, अश्रु ही की हाट बन आती करुण बरसात, जीवन विरह का जल जात। काल इसको दे गया पल आंसुओं का हार, पूछता इसकी कथा निश्वास ही में बात, जीवन विरह का जल जात। जो तुम्हारा हो सके लीला कमल यह आज, खिल उठे निरुपम देह तुम्हारी देख स्मित का प्रात, जीवन विरह का जल जात। अगली कविता भी इनकी बहुत प्रसिद्ध कविता है, सुप्रसिद्ध कविता है, सभी ने सुनी होगी, ज्यादातर ने। एक बार और सुने, आनंद लें। मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में चिर निस्पंद बसा, क्रंदन में आहत विश्व हंसा, नैनों में दीपक से जलते पलकों में निर्झरणी मछली। मेरा पग पग संगीत भरा, श्वासों से स्वप्न पराग झरा, नभ के नव रंग बुनते दुकूल, छाया में मलय बयार पली। मैं क्षितिज भ्रिकुटी पर घिर धूमिल, मैं क्षितिज भ्रिकुटी पर घिर धूमिल, चिंता का भार बनी अविरल, रज कण पर जल कण हो बरसी, नव जीवन अंकुर बन निकली। पथ को न मलिन करता आना, पथ चिन्ह न दे जाता जाना, सुधि मेरे आंगन की जग में सुख की सिहरन हो अंत खिली। विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली। विद्यार्थी इस बात पे ध्यान दें, अंतिम दो पंक्तियों पे अगर आप ये दो पंक्तियां भी याद कर लेंगे महादेवी वर्मा की, तो आपको बहुत सुविधा रहेगी और बहुत लाभ मिलने वाला है। जैसे निराला जी की पंक्तियां उन्होंने जो लिखी थी अपने बारे में कि दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज मैं जो नहीं कही, वैसे ही महादेवी वर्मा की लिखी ये दो पंक्तियां उनके जीवन का सार हैं। परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली। इन्होंने बाल साहित्य भी लिखा है, मैंने इनके परिचय में आपको बताया था, लेखन परिचय में। देखें जरा इनकी दो तीन छोटी छोटी बाल कविताएं देखते हैं। अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी, आंधी आई जोर शोर से, डाले टूटी हैं झकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे दुख की बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, पर वो ची ची कर्राती है, घर में तो वो नहीं रहेगी। घर में पेड़ कहाँ से लाएं, कैसे यह घोंसला बनाएं, कैसे फूटे अंडे जोड़ें, किससे यह सब बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। एक और क्यूट सी पोएम है इनकी तितली से, देखें जरा। मेह बरसने वाला है मेरी खिड़की में आ जा तितली, मेह बरसने वाला है मेरी खिड़की में आ जा तितली, बाहर जब पर होंगे गीले, पर यानी पंख, बाहर जब पर होंगे गीले, धुल जाएंगे रंग सजीले, झड़ जाएगा फूल, न तुझको बचा सकेगा छोटी तितली, खिड़की में तू आ जा तितली। नन्हे तुझे पकड़ पाएगा, नन्हे तुझे पकड़ पाएगा, डिब्बी में रख ले जाएगा, फिर किताब में चिपकाएगा, मर जाएगी तब तू तितली, खिड़की में तू छिप जा तितली। एक देखिए अंतिम कविता मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। जब ये मात्र 6 वर्ष की थी तब इन्होंने कविता लिखी थी, भोला सा बाल मन, और अपनी माँ पे ये कविता लिखी है इन्होंने। देखें जरा, ठाकुर जी, माँ पे मतलब कि माँ के संबंध में लिखी है। ठाकुर जी, ठंडे पानी से नहलाती, ठंडा चंदन इन्हें लगाती। ठाकुर जी यानी बाल कृष्ण के लिए कहते हैं। ठंडे पानी से नहलाती, ठंडा चंदन इन्हें लगाती, इनका भोग हमें दे जाती, फिर भी कभी नहीं बोले हैं, माँ के ठाकुर जी भोले हैं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। महादेवी की कविताओं को आप खूब खूब पढ़ें, खूब आनंद लें। अभी मुझे आज्ञा दें। नमस्कार।